Morning aspirants, welcome to SPM IAS Academy. Today we will analyze the Assam Tribune Newspaper of 28th January 2020. Please note you can download the PDF version of today's newspaper analysis by clicking the link given in the comment section. You can also download the PDF version of December 2019 magazine from our website spmiasacademy.com, and you can collect December 2019 compilation of newspaper analysis in printed magazine form from our Ganeshguri center. And this is the address of our Ganeshguri center. This is the list of the topics that we will cover from today's newspaper. And the first article is taken from editorial segment. It is titled State Intervention in Education Imperative. This topic is important from your syllabus, paper 3, governance point of view, especially the subtopic sectors and services related to education and human resources. So let us see is article mein kya bataya gaya hai. This article talks about poor level of elementary education in India. Aap sabko pata hoga ki hamare country mein education system ko 3 part mein classify kiya gaya hai. Elementary education is from class 1 to class 8th. Then secondary education is from class 9 to 12th, and then higher education is onwards class 12th. And this article compares the level of elementary education, the quality of elementary education in India with respect to other developing countries like Sri Lanka and Vietnam. Is article mein ye bhi example diya gaya hai ki kaise education system ko improve karke countries like Sri Lanka and Vietnam and even Bangladesh have registered both social and economic development. Or waha in countries mein aisa isliye ho paya because the government of these countries have specifically intervened in education system, and now betterment of elementary education system is getting translated into social and economic outcome. Aur is article mein fir bataya gaya hai ki Indian government ko bhi is tarah ka ek interventionist role play karna chahiye in the education sector, और हमें खासकर एलिमेंट्री एजुकेशन के क्वालिटी को इम्प्रूव करने पे फोकस करना चाहिए. द गवर्नमेंट मस्ट प्ले अ प्रोएक्टिव रोल. और उससे जब एजुकेशन सिस्टम का स्टैंडर्ड इम्प्रूव होगा तो ऑटोमेटिकली दैट विल रिफ्लेक्ट इन सोशल एंड इकोनॉमिक बेटरमेंट ऑफ पीपल इन द कंट्री. सो इस आर्टिकल की मदद से सबसे पहले हम असर रिपोर्ट को देखते हैं. असर रिपोर्ट हमारे कंट्री में एजुकेशन सिस्टम का स्टैंडर्ड को रिफ्लेक्ट करता है. असर इट स्टैंड्स फॉर एनुअल स्टेटस ऑफ एजुकेशन रिपोर्ट एंड इट इज पब्लिश्ड बाई एनुअली, मतलब इट इज पब्लिश्ड एवरी सेकेंड ईयर. तो लास्ट टाइम इट वॉज पब्लिश्ड इन 2018, तो अगला असर रिपोर्ट 2020 में आएगा. तो 2018 के रिपोर्ट के बेसिस पे बहुत सारे फैक्ट्स पता चले हैं. बिफोर वी गेट इन टू द असर रिपोर्ट ऑफ 2018, प्लीज नोट कि ये जो असर रिपोर्ट है ये पब्लिश करता है एक एनजीओ, अ नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन कॉल्ड प्रथम. और ये क्वेश्चन ऑलरेडी यूपीएससी प्रीलिम्स में पूछा जा चुका है. और असर रिपोर्ट का मेन ऑब्जेक्टिव है इंडिया के अंदर एलिमेंट्री लेवल का एजुकेशन स्टैंडर्ड को मेजर करना. So let us see few details of ESSER report 2018. According to ESSER report of 2018, only half, that is about 50.3% students of class 5th could read the textbook meant for class 2nd standard. इस report के हिसाब से private school में students की जो standards हैं they are relatively better as compared to government school. लेकिन प्राइवेट स्कूल का भी स्टैंडर्ड कोई बहुत अच्छा नहीं है एज कंपेयर टू इवन गवर्नमेंट स्कूल. अगर देखा जाए तो गवर्नमेंट स्कूल में ओनली 40% ऑफ द क्लास 8th स्टूडेंट्स इन गवर्नमेंट स्कूल कुड डू सिंपल डिवीजन, वाइल अबाउट 54-55% ऑफ स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 8th कुड डू सिंपल डिवीजन ऑफ मैथमेटिक्स फ्रॉम प्राइवेट स्कूल्स. तो प्राइवेट स्कूल्स के अंदर भी जो एजुकेशन का स्टैंडर्ड है वो कोई खास अच्छा नहीं है. राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 आप सबको पता है, इट वॉज ब्रॉट आफ्टर ब्रिंगिंग आर्टिकल 21A टू द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन अंडर 86th अमेंडमेंट 2002. सो नाउ
right to elementary education is a fundamental right under Article 21A और उसको implement करने के लिए right to education act 2009 लाया गया था और इस article में बताया गया है कि इस act के बाद right to education act 2009 के बाद elementary level पे schools में बच्चों का enrollment जरूर बढ़ा है। अब ज़्यादातर बच्चे अपना नाम school में enroll जरूर करा लेते हैं, उनके पेरेंट्स बच्चों का नाम स्कूल्स में इनरोल जरूर कराते हैं, सिंस द गवर्नमेंट और द स्टेट इज प्रोवाइडिंग फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन। तो इसके हिसाब से लगभग, अकॉर्डिंग टू एसर रिपोर्ट 2018 के हिसाब से लगभग 96% चिल्ड्रन इन दिस एज ग्रुप फ्रॉम 6 to 14 हैव गॉट इनरोल्ड इन एलिमेंट्री एजुकेशन सिस्टम। तो खाली 4% बच्चे ही हैं ऐसे जो अभी स्कूल सिस्टम से बाहर हैं, जबकि 96% बच्चों का नाम स्कूल एजुकेशन सिस्टम में इनरोल जरूर हो गया है बिकॉज ऑफ राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009। लेकिन क्वालिटी ऑफ द एजुकेशन स्टिल रिमेन्स पुअर। क्वांटिटी तो हम एक हद तक अचीव कर पा रहे हैं, लगभग 96% बच्चे अब स्कूल जाते हैं या एटलीस्ट उनका नाम इनरोल किया हुआ है, लेकिन जो क्वालिटी है एजुकेशन का, वी आर स्टिल लैकिंग इन दैट डायरेक्शन। अब देखते हैं कि पुअर क्वालिटी ऑफ एजुकेशन का इकोनॉमी पे क्या इंपैक्ट हो सकता है। सो इस आर्टिकल में ही बताया गया है दैट एजुकेशन हैज अ डायरेक्ट रोल टू प्ले इन क्वालिटी ऑफ लाइफ सिंस एजुकेशन ब्रिंग्स एम्प्लॉयबिलिटी एंड दस इट कॉन्ट्रीब्यूट्स टू इकोनॉमिक ग्रोथ। तो जो इंसान बेटर एजुकेटेड होता है वो ज़्यादा इम्प्लॉयबल भी होता है, उसको बेटर इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज मिलने के चांसेस होते हैं, और जब बेटर एम्प्लॉयमेंट या इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं तो ऑटोमेटिकली दैट रिफ्लेक्ट इन हिज और हर सोशल स्टैंडर्ड। तो जब हमारा एजुकेशन का क्वालिटी पुअर होगा तो नेचुरली एम्प्लॉयबिलिटी कम होगी, और एम्प्लॉयबिलिटी कम होगी तो हमारा इकोनॉमिक ग्रोथ काफ़ी लिमिटेड रहेगा, और इकोनॉमिक ग्रोथ से ही डिपेंडेंट है हमारा सोशल सेक्टर भी। तो हमारा हेल्थ हो या फिर बाकी हमारा अदर मेंटल वेलबींग हो, सब कुछ लिमिटेड रहता है बिकॉज ऑफ पुअर एजुकेशन स्टैंडर्ड। और इसी आर्टिकल में बताया गया कि इफ इंडिया हैज टू रीप द डिविडेंड ऑफ यंग डेमोग्राफी then it needs to focus on education, especially the quality of the education of its population. हम अब सबको पता है कि इंडिया इज वन ऑफ द यंगेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड। हमारे यहाँ पे जो एवरेज एज है दैट इज 26 ईयर्स एंड 54% ऑफ द पॉपुलेशन ऑफ आवर कंट्री इज ऑफ लेस देन 25 ईयर्स एज। तो ये इससे पता चलता है कि हमारे कंट्री का जो डेमोग्राफी है वो काफ़ी यंग है, यानी कि जो पॉपुलेशन है वो काफ़ी यंग है, और उसका हम फायदा उठा सकते हैं सिंस मोर एंड मोर पीपल आर इन वर्किंग एज ग्रुप। लेकिन वर्किंग एज ग्रुप में होना सिर्फ उससे काम नहीं चलेगा, वी नीड टू क्रिएट स्किल इन दोज वर्किंग एज पॉपुलेशन सो दैट दे कुड कॉन्ट्रीब्यूट एक्टिवली टू द इकोनॉमी। और ये अभी हमारे कंट्री में नहीं हो पा रहा, यंग डेमोग्राफी तो है लेकिन उसको प्रॉपर तरीके से एजुकेट करके एम्प्लॉयबिलिटी जनरेट हम नहीं कर पा रहे, जिस कारण से जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है दैट इज जस्ट ए पोटेंशियल, इट इज नॉट गेटिंग रियलाइज्ड इन एक्चुअल मैनर। एंड दिस कुड बी अंडरस्टूड विथ हेल्प ऑफ दीज टू डेटास। अकॉर्डिंग टू अ वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट ऑफ 2019 ओनली 44% इंडियंस बॉर्न टूडे आर लाइकली टू बी प्रोडक्टिव एंड एम्प्लॉयबल एंड दिस इज वे बिलो देयर एशियन पीयर्स लाइक श्रीलंका एंड बांग्लादेश। तो हमारे कंट्री में जितने लोग अभी जन्म ले रहे हैं, जितने भी बच्चे अभी जन्म ले रहे हैं, हमारा कंट्री का एजुकेशन सिस्टम इस तरह का है कि सिर्फ उसमें से 44% ही बच्चे ऐसे होंगे जिनको वास्तव रूप में नौकरियां मिलेंगी और जो एक्टिवली इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट कर पाएंगे अकॉर्डिंग टू अ वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट। तो बाकी जो 56% पॉपुलेशन होगी वो यंग होने के बावजूद भी एक्टिवली कॉन्ट्रीब्यूट नहीं कर पाएगी इकोनॉमी के तरफ बिकॉज ऑफ पुअर क्वालिटी ऑफ एजुकेशन सिस्टम इन आर कंट्री। एंड दिस 44% फिगर इज वे लोअर देन आर अदर डेवलपिंग कंट्रीज लाइक श्रीलंका एंड बांग्लादेश। अगर एक दूसरा रिपोर्ट देखा जाए दैट इज रिगार्डिंग एम्प्लॉयबिलिटी, सो इट इज एनुअल एम्प्लॉयमेंट सर्वे ऑफ 2019 दैट सेज दैट मोर देन 80% ऑफ द इंजीनियर्स इन इंडिया आर अनएम्प्लॉयबल। इंजीनियरिंग की डिग्री तो ले ली है लेकिन हमारे अंदर वो स्किल नहीं हो डेवलप हो पा रही है जिस कारण से हमें प्रॉपर एम्प्लॉयमेंट मिल सके, एंड दैट इज वाई द MNCs डिस्पाइट हैविंग वैकेंसीज डिस्पाइट हैविंग अपॉर्चुनिटीज आर नॉट एम्प्लॉइंग इंडियन यूथ
especially the Indian engineering graduates because of their lack of skill. तो इन सब कारणों से हमें पता चलता है, इन सब डेटा से हमें पता चलता है कि वी नीड नॉट जस्ट टू फोकस ऑन द क्वांटिटी बट ऑल्सो ऑन द क्वालिटी ऑफ आवर एजुकेशन सिस्टम. इसी आर्टिकल में वे अहेड भी बताया गया है कैसे इस चैलेंज को टैकल किया जा सकता है. द चैलेंज इज नॉट ऑफ क्वांटिटी बट ऑफ क्वालिटी एंड द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मस्ट इंटरवीन टू इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ एजुकेशन इन इंडिया. और इस कॉन्टेक्स्ट में एक इम्पॉर्टेंट रिकमेंडेशन है ऑफ रजनी कोठारी कमीशन जो वे बैक इन 1968 में दिया गया था. और रजनी कोठारी का ये कमीशन का ये रिकमेंडेशन आप अपने आंसर राइटिंग में जरूर यूज करेंगे. वेयर रजनी कोठारी कमीशन हैड रिकमेंडेड दैट द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया शुड इंक्रीज स्पेंडिंग इन एजुकेशन सेक्टर टू 6% ऑफ इंडियाज GDP. अगर हम करेंट सिचुएशन भी देखें तो इंडिया स्पेंड्स ओनली 2.7% ऑफ इट्स GDP ऑन एजुकेशन सेक्टर. तो हमें इसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, डबल से भी ज़्यादा हमें खर्च करने की ज़रूरत है. और ख़ासकर हमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट एंड बेटर टीचिंग के डायरेक्शन में हमें एक्स्ट्रा एक्सपेंडिचर करने की ज़रूरत है. ट्रेनिंग ऑफ द टीचर्स इज वेरी इंपॉर्टेंट, हमें उस पर भी फोकस करना चाहिए, तभी जाकर के हमारे कंट्री में एजुकेशन का क्वालिटी इम्प्रूव होगा. इस डायरेक्शन में हाल फिलहाल में मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट ने एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है जिसका नाम है मिशन निष्ठा रिगार्डिंग ट्रेनिंग ऑफ द टीचर्स. तो मिशन निष्ठा को यहीं कवर कर लेते हैं. मिशन निष्ठा इज एन इनिशिएटिव ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ स्कूल एजुकेशन एंड लिटरेसी एंड दिस डिपार्टमेंट वर्क्स अंडर मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स एंड डेवलपमेंट एंड दिस डिपार्टमेंट ऑफ स्कूल एजुकेशन एंड लिटरेसी हैज स्टार्टेड मिशन निष्ठा. निष्ठा स्टैंड्स फॉर नेशनल इनिशिएटिव फॉर स्कूल हेड्स एंड टीचर्स होलिस्टिक एडवांसमेंट एंड दिस प्रोग्राम हैज़ बीन स्टार्टेड अंडर दिस प्रोजेक्ट हैज़ बीन स्टार्टेड अंडर प्रोग्राम समग्र शिक्षा अभियान. समग्र शिक्षा अभियान हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं. इट इज़ ए होलिस्टिक मिशन दैट फोकसेज ऑन इम्प्रूविंग स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन इन आवर स्कूल सिस्टम. And this program Nishtha or Mission Nishtha is teachers training program under Samagra Shiksha Abhiyan and it will be world's largest teachers training program. Under it about 42 lakh teachers will be trained to develop ability of critical thinking amongst the students. And mind it is a central sponsored scheme. So, yani ki states ka bhi isme kuch contribution rahega. Let us have a practice question related to this topic. एक सिंपल सा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं. क्वेश्चन इज एजुकेशन इज अ सब्जेक्ट अंडर विच ऑफ द फॉलोइंग लिस्ट. ऑप्शन ए यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट, कंकरेंट लिस्ट, ऑप्शन डी नन ऑफ द अबोव. आपको एक चीज ध्यान रखना चाहिए कि ओरिजिनली इन द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एजुकेशन वॉज अ स्टेट सब्जेक्ट, मैटर ऑफ स्टेट सब्जेक्ट. बट Under 42nd amendment to the Indian Constitution in 1976, education was removed from state list and brought to concurrent list. So now it is a matter of concurrent list. So the correct answer will be option C. We can also solve a subjective question related to this topic. Question can be like this: What do you mean by demographic dividend? And what is the role of education in ensuring demographic dividend? Demographic dividend term अब already हम लोग cover कर चुके हैं अपने newspaper analysis में. इसका एक technical definition दिया है United Nation Population Fund ने, और उसने कहा है that demographic dividend is the economic growth potential. Mind it, the term potential मतलब chances हैं, future capacity है, लेकिन that does not mean कि actually में हमें economic growth मिलेगा ही from demographic dividend. Demographic dividend is a potential that can result from shifts in population's age structure. तो जैसे जैसे age structure हमारा shift होता है और young population जितना ज़्यादा होता है हमारे country के अंदर, हम बोलते हैं कि हमारा demography जो है वो young है और positive demography, और हमारे demography dividend का potential ज़्यादा है. When the share of working age population is larger than the non-working age population, then we say that we have a positive demographic dividend and we have now potential to grow more in future. But this positive demographic dividend or its potential can be actualized only when this young demography is properly trained and made employable.
The benefits of demographic dividend can be reaped only if there is better education system translating into employability. Otherwise, a large number of young demography will become a demographic burden for the country. The next article is taken from international segment. It is regarding Hamas rejects US Mideast peace deal. This topic is important from syllabus paper 3, International Relations, Effect of Policies and Politics of Developed and Developing Countries on India's Interest. So, ek baar samajhte hain ye news kya hai, then we will analyze this article. The news says that US President Donald Trump has formulated a peace deal for Israel and Palestine conflict, though the content of the deal is yet to be announced officially or publicly. So, exactly wo peace deal ke andar kya kya subject matter hai wo abhi tak announce nahi kiya gaya hai, lekin ha ye announcement zarur kiya gaya ki United States of America ke president Donald Trump ne ek peace formula develop kiya hai for Israel and Palestine conflict. Ek bar jab ye formula public ho jayega, officially announce ho jayega, to hum log isko ek bar fir se deal karenge ki what exactly is the peace package. लेकिन अभी के लिए लेट अस अंडरस्टैंड द बैकग्राउंड ऑफ इजराइल पैलेस्टीन हॉस्टिलिटी और कन्फ्लिक्ट. सो एक बार जरा सा इजराइल की मैपिंग करते हैं. यू विल फाइंड दैट इजराइल इज अ स्मॉल कंट्री ऑन द कोस्ट ऑफ मेडिटेरियन सी, और ये कंट्री के ज़्यादातर पॉपुलेशन जो है दैट फॉलोज ज्यूस रिलीजन. और आप देखेंगे कि पूरे वेस्ट एशिया में एक इकलौता ऐसा कंट्री है जो ज्यूइश रिलीजन को फॉलो करता है. बाकी सारे कंट्रीज, मेजॉरिटी ऑफ द पॉपुलेशन इन द रिमेनिंग कंट्री इज इस्लामिक. तो एक ज्यूइश कंट्री के आसपास में बाकी सारे इस्लामिक कंट्रीज हैं. सो दैट क्रिएट्स एन एग्जिस्टेंशियल थ्रेट फॉर इजराइल. और इसके आसपास के जितने भी कंट्रीज हैं, ऑलमोस्ट ऑल ऑफ देम डू नॉट गिव ऑफिशियल रिकॉग्निशन टू इसराइल. सबका इसराइल के साथ एक हॉस्टाइल रिलेशन है, एक्सेप्ट थ्री, जॉर्डन, इजिप्ट एंड टर्की. अगर जॉर्डन और इजिप्ट को देखा जाए तो इनका भी रिलेशन काफ़ी हॉस्टाइल रहा है हिस्टोरिकली विथ इसराइल, लेकिन अब इन्होंने ऑफिशियल रिकॉग्निशन दे दिया है इसराइल को. तो समझते हैं आखिर ऐसी क्या बात है कि इसराइल को बाकी सारे जो नेबर कंट्रीज हैं वो इतना हॉस्टाइल रिलेशन रखते हैं इसराइल के साथ. इस पूरे इशू को समझने के लिए हमें पूरा बैकग्राउंड समझना होगा इसराइल का. तो ये जो लैंडमार्क आप देख रहे हैं, इस लैंडमार्क पे लगभग अभी से 3000 साल पहले, लगभग मतलब 5th century BC में यहाँ पे एक तरह के लोग रहते थे जो जुडाई ट्राइब्स के लोग कहे जाते थे, और वो एक तरह का रिलीजन फॉलो करते थे जिसको हम ज्यूइश रिलीजन बोल सकते हैं. बट सिंस यू कैन सी दैट दिस लैंड मास इज लाइंग ऑन द ट्राई जंक्शन ऑफ थ्री कॉन्टिनेंट्स, अफ्रीका, एशिया एंड यूरोप, और इस कारण से जब भी कोई भी नया किंगडम राइज होता था इधर इन यूरोप और इन एशिया और इन अफ्रीका, और अगर उस किंगडम को एक्सपेंशन करना होता था तो इस ट्राई जंक्शन से होकर ही वो दूसरे कॉन्टिनेंट में एक्सपेंड कर सकता था. एंड दैट इज वाई आफ्टर राइज ऑफ अदर किंगडम्स अराउंड दिस लैंड मास फेस्ड कंटिन्यूअस इन्वेजन्स फ्रॉम थ्री साइड्स बिकॉज ऑफ लाइंग ऑन द ट्राई जंक्शन. तो लगातार इन्वेजन होने के कारण यहाँ पे काफ़ी इनस्टेबिलिटी डेवलप शुरू हो गई राइट फ्रॉम द फर्स्ट AD इट्सेल्फ. और धीरे धीरे यहाँ के लोग, इसराइली लोग, इसराइल वैसे नाम कंट्री का पड़ा नहीं था, यहाँ पे ज्यूस रिलीजन के लोग धीरे धीरे अपने इस ओरिजिनल लैंडमार्क को, अपने नेटिव प्लेस को अबैंडन करके दुनिया के किसी और जगहों पे जा करके सेटल होने लगे. एंड दिस वे इसराइल वॉज स्लोली डिसबैंडेड अबैंडन्ड बाई द ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स ऑफ दिस लैंडमार्क हू वेयर द फॉलोअर ऑफ ज्यूस रिलीजन. 7th century में आप सबको पता है कि इस रीजन में एक नया रिलीजन का जन्म हुआ, दैट वॉज इस्लाम. और धीरे धीरे इस एरिया के सारे ज़्यादातर जो पॉपुलेशन है दैट टर्न इनटू इस्लाम. तो ये पूरा का पूरा एरिया जो है इस्लामिक एरिया हो गया. इवन इस पार्ट में जहाँ पे एक समय कभी ज्यूस पॉपुलेशन के लोग रहा करते थे, अब यहाँ पे भी अरब बोलने वाले, अरब लैंग्वेज बोलने वाले इस्लामिक लोगों का सेटलमेंट हो गया. और वो वैसे लोगों को हम कहते हैं पैलेस्टीनियंस. पैलेस्टीनियंस आर अरब स्पीकिंग मुस्लिम पीपल हु सेटल्ड ऑन दिस लैंडमार्क द
that was once occupied by Jewish people. By 1897 or by the beginning of 20th century, ek movement start hua Jewish logo ke beech mein. That movement is known as Zionism movement. This movement is mainly directed towards encouraging Jewish people settled across the world to come back and settle into their ancestral land and make it a Jewish state once again. तो दुनिया भर के ज्यूस लोग, चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में बसे हुए हों, जैसे अमेरिका में या यूरोप में, अब उनके बीच में एक नया तरह का मूवमेंट स्टार्ट हुआ बाय द बिगिनिंग ऑफ 20th सेंचुरी, जहां पे इस मूवमेंट का ऑब्जेक्टिव था कि वापस से ज्यूस लोगों को ले जाकर के उनके एंसेस्ट्रल लैंड पे रीसेटल कराया जाए और वापस से जो उनका एंसेस्ट्रल लैंड था उसको वापस से एक ज्यूस स्टेट बनाया जाए जिसका नाम होना चाहिए इसराइल. यह मूवमेंट स्टार्ट हुआ था इन 1897 अंडर लीडरशिप ऑफ थियोडोर हर्जल. लेकिन यह मूवमेंट धीरे धीरे बहुत स्ट्रांग हो गया बाय 20th सेंचुरी और बहुत सारे ज्यूस लोग धीरे धीरे आकर के इस एरिया में सेटल होने लगे. तो धीरे धीरे आप देख सकते हैं कि इस तरह का डायग्राम, ये जो ग्रीन रिप्रेजेंटेशन है दैट इज रिप्रेजेंटिंग पैलेस्टीनियन सेटलमेंट और जो ये व्हाइट है दैट इज रिप्रेजेंटिंग ज्यूस पीपल. बाय 1946 फ्यू ज्यूस पीपल हैड सेटल्ड इन दिस लैंडमार्क. स्लोली यू कैन सी ज्यूस सेटलमेंट इज इंक्रीजिंग और 1947 में यूनाइटेड नेशन ने एक रिजोल्यूशन पास किया, रिजोल्यूशन नंबर 181, एंड अकॉर्डिंग टू दिस रिजोल्यूशन नाउ टू कंट्रीज पैलेस्टीन एंड इसराइल हैड टू बी क्रिएटेड ऑन दिस लैंडमार्क. सो अब यूनाइटेड नेशन ने इसराइल को ऑफिशियल रिकॉग्निशन दे दिया, पैलेस्टीन को भी ऑफिशियल रिकॉग्निशन दे दिया और इस लैंड पास पे बोला कि अब दो कंट्रीज होंगे, इसराइल फॉर ज्यूइस एंड पैलेस्टीन फॉर अरब स्पीकिंग इस्लामिक पीपल. लेकिन इसके बावजूद भी ये जो इसराइली लोग हैं इन लोगों ने अपना एक्सपेंशन कंटिन्यू रखा और जो पैलेस्टीनियंस हैं उनको इसराइली लोगों ने फोर्स किया, ज्यूस लोगों ने फोर्स किया टू गेट कॉर्नर्ड इनटू टू स्मॉल लैंड मासेस. तो आप देख सकते हैं कैसे धीरे धीरे पैलेस्टीनियंस का एरिया घटता जा रहा है और ज्यूस लोगों का एरिया बढ़ता जा रहा है और अब करंट टाइम में हालत ये हो गई है कि पैलेस्टीनियंस बहुत छोटे से टेरिटरी में रिस्ट्रिक्ट हो गए हैं. एक स्मॉल सा टेरिटरी है इस साइड में, वेस्टर्न साइड में, जिसका नाम है गाजा स्ट्रिप और एक स्मॉल सा टेरिटरी इधर जिसका नाम है वेस्ट बैंक, जहाँ पर ज़्यादातर पैलेस्टीनियंस अब रिस्ट्रिक्ट हो गए हैं और पैलेस्टीनियंस के अंडर जो लैंडमार्क कंट्रोल में है वो बहुत कम हो गया है, जबकि इसराइली लोगों ने अपना एक्सपेंशन बहुत हद तक बढ़ा दिया है. सो यू कैन सी द सिचुएशन नाउ हाउ वंस पैलेस्टीनियंस कंट्रोल द मेजॉरिटी ऑफ द लैंडमार्क, स्लोली नाउ दे हैव रिस्ट्रिक्टेड इनटू दीज टू स्मॉल लैंडमार्क्स, वन इज वेस्ट बैंक एंड अनदर वन इज गाजा स्ट्रिप. और अभी भी क्या एग्जैक्ट बाउंड्री होनी चाहिए इन दोनों कंट्रीज के बीच में वो सेटल्ड नहीं है. अब देखते हैं ये करंट न्यूज क्या है. अभी कैसा है कि चूंकि ये इस एरिया में रहने वाले जो ज्यूइश स्टेट हैं यानी इजरायली लोग हैं, ये बार बार ये पैलेस्टीनियन लोगों को रिस्ट्रिक्ट करते हैं, उनके लैंड मास को धीरे धीरे और ऑक्यूपाई करते हैं. ये ट्रेंड रहा है पिछले 50 सालों का, 60 सालों का. तो अब इजरायली लोगों के एक्सप्लॉयटेशन को कर्ब करने के लिए, काउंटर करने के लिए पैलेस्टीनियंस ने भी एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बना दिया है. उस टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का नाम है हमास और वो हमास क्या करता है, कभी कभार टेररिस्ट स्ट्राइक कर देता है इसराइल के अंदर, कभी छोटे मोटे मिसाइल मार देता है इसराइल के अंदर, इजरायली आर्मी पे अटैक करता रहता है. वो है काम हमास, एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का. तो अब इस कारण से इसराइल ने एक नया अप्रोच ले लिया है, उसने डिक्लेयर कर दिया कि ये पूरे के पूरे जो पैलेस्टीनियंस हैं दे आर टेररिस्ट और इसराइल इन पूरे पैलेस्टीनियंस के ऊपर एट्रोसिटीज करता रहता है, उनके एरिया में जा जा करके ज़्यादा ज़्यादा सेटलमेंट करता रहता है, उनके एरियाज में और इनक्रोच करता रहता है. तो ये है प्रेजेंट सिचुएशन एंड दिस प्रेजेंट सिचुएशन इज ऑफ कन्फ्लिक्ट बिटवीन इसराइल एंड पैलेस्टीन. इसराइल अक्यूज करता है पैलेस्टीन को फॉर टेररिज्म, जबकि पैलेस्टीन अक्यूज करता है इसराइल को फॉर एक्सपेंशन और दोनों के बीच में काफी टाइम से कन्फ्लिक्ट चलता आ रहा है एंड इसराइल पैलेस्टीन कन्फ्लिक्ट इज वन ऑफ द मेजर रीजन बिहाइंड डिस्टर्बेंस इन वेस्ट एशिया. और इसी कन्फ्लिक्ट को रोकने के लिए, सीज करने के लिए यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने प्रपोज किया है एक पीस प्लान एंड अकॉर्डिंग टू दिस पीस प्लान उनका मानना है कि इसराइल और पैलेस्टीन के बीच में हॉस्टिलिटी खत्म हो जाएगी.
लेकिन ये पीस प्लान को ऑफिशियली डिक्लेयर होने से पहले या पब्लिकली डिक्लेयर होने से पहले ही जो पैलेस्टीनियंस का अपना टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है हमास, उसने इस पीस प्लान को रिजेक्ट कर दिया है। रिजेक्शन के पीछे कारण सिंपल है। देखो, यूएस की एक हिस्ट्री रही है कि यूएस ट्रेडिशनली इसराइल को ही सपोर्ट करता है, वो पैलेस्टाइन के इंटरेस्ट को कभी सपोर्ट नहीं करता है। और इसके पीछे कारण भी एक बहुत ही सीधा और सरल सा है कि यूएस के अंदर बहुत सारे लोग जूस पॉपुलेशन के लोग रहते हैं, जो जूस रिलीजन को मानते हैं। वैसे तो उनकी पॉपुलेशन रिलेटिवली कम है, लेकिन दीज पीपल आर होल्डिंग वेरी इन्फ्लुएंशियल पोजिशन इन यूएस और अमेरिकन सोसाइटी। और इस कारण से, उन जूस लोगों के कारण ही यूएस का स्टैंड हमेशा जूस लोगों के इंटरेस्ट में ही रहता है, फेवर में ही रहता है रिगार्डिंग इसराइल पैलेस्तीन कन्फ्लिक्ट। और इस कारण से जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि हैज फॉर्मुलेटेड अ पीस प्लान फॉर इसराइल पैलेस्तीन कन्फ्लिक्ट, बिना सुने ही हमास ने उसको रिजेक्ट कर दिया। लेकिन जब भी ये पीस प्लान ऑफिशियली डिक्लेयर हो जाएगा तो हम लोग एक बार फिर से उसको डिस्कस करेंगे। द नेक्स्ट आर्टिकल इज टेकन फ्रॉम नेशनल सेगमेंट। इट इज रिगार्डिंग आंध्र प्रदेश लेजिस्लेटिव असेंबली पासिंग अ रिजोल्यूशन टू एबोलिश लेजिस्लेटिव काउंसिल ऑफ आंध्र प्रदेश। दिस टॉपिक इज इंपॉर्टेंट फ्रॉम योर सिलेबस पेपर 3 इंडियन पॉलिटी। दिस कैन ऑल्सो बी आस्क्ड इन प्रीलिम्स एग्जाम। सो न्यूज आर्टिकल ये कहता है कि आंध्र प्रदेश की लेजिस्लेटिव असेंबली ने एक रिजोल्यूशन पास किया है जिसमें उसने डिक्लेयर किया है दैट इट वॉन्ट्स टू एबोलिश द लेजिस्लेटिव काउंसिल ऑफ आंध्र प्रदेश। And the reason stated behind abolishment of Legislative Council of Andhra Pradesh is that many of the important bills of Andhra Pradesh is not getting passed or it's getting hindered because of Legislative Council of Andhra Pradesh. तो इससे related Legislative Council के बारे में समझ लेते हैं, कौन कौन से states में Legislative Council है और कैसे बनाए जाते हैं। लेजिस्लेटिव काउंसिल्स आर कंसिडर टू बी सेकेंड हाउस ऑफ लेजिस्लेचर, यानी कि कानून बनाने वाली ये सेकेंड हाउस है। और जिन जिन स्टेट्स में लेजिस्लेटिव काउंसिल होती है, हम बोलते हैं कि वहाँ पे बाई कैमरल सिस्टम प्रिवेलेंट है, यानी कि टू हाउसेस सिस्टम फॉलो किया जाता है। जो कारण बताए गए हैं बिहाइंड इस्टेब्लिशमेंट ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल, वो ये तीन हैं। पहला कारण है टू चेक हैस्टी लेजिस्लेशन मेड बाय द लेजिस्लेटिव असेंबली। तो आप सबको पता है कि लेजिस्लेटिव असेंबली जो होती है उसमें जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं दे आर इलेक्टेड बाय द पीपल डायरेक्टली। और इस कारण से बहुत बार ऐसा होता है कि लेजिस्लेटिव असेंबली के जो मेंबर्स होते हैं दे आर टेंडेड और अट्रैक्टेड टुवर्ड्स टेकिंग पॉपुलिस्ट इशूज। पॉपुलिस्ट इशूज वो होते हैं जो लोगों को खुश करने के लिए लाए जाते हैं, पॉपुलर डिमांड पे लाए जाते हैं, लेकिन उसका लॉन्ग टर्म में निगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है स्टेट के ऊपर। वैसे सारे स्टेप्स को हम कहते हैं पॉपुलिस्ट इशू, जैसे कि बहुत ज़्यादा सब्सिडी दे देना या बहुत ज़्यादा रिजर्वेशन दे देना, ऐसे एक्शंस को हम बोलते हैं पॉपुलिस्ट इशू। और जो लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर्स होते हैं, सिंस दे आर डायरेक्टली इलेक्टेड बाय द पीपल, तो उनका एक उन पे एक हमेशा ही प्रेशर होता है टू टेक पॉपुलिस्ट स्टैंड। और इस कारण से डर होता है कि दे माइट मेक लेजिस्लेशन दैट आर नॉट प्रॉपरली थॉट ऑफ। और इस कारण से एक दूसरी हाउस भी बनानी चाहिए जो डायरेक्टली इलेक्टेड नहीं है लोगों द्वारा, दैट इज मेड अप ऑफ इंटेलेक्चुअल्स, और वो हाउस इन लेजिस्लेटिव असेंबली को थोड़ा सा गाइड कर सके फ्रॉम नॉट टेकिंग पॉपुलिस्ट इशूज दैट कुड हैव निगेटिव इम्पैक्ट इन फ्यूचर। सो अ सेकेंड हाउस इज क्रिएटेड दैट कुड गिव रिप्रेजेंटेशन टू इंटेलेक्चुअल्स इन लॉ मेकिंग प्रोसेस, एंड ओवरऑल दिस हेल्प्स इन मेकिंग और गिविंग अ कंस्ट्रक्टिव डिबेट बिफोर मेकिंग अ लॉ। So let us see the constitutional provision for establishment of legislative council. Under Article 169, a legislative council can be created or abolished by a law made by the parliament. But the parliament can make a law with respect to abolishment or creation of legislative council only if the legislative assembly of the concerned state has passed a resolution in this direction, and that resolution must be passed with a special majority. And a special majority means here a majority of total membership of the assembly and by a majority of not less than 2/3 of the members of the assembly of present and voting. So saral shabdon mein bole तो अगर किसी भी स्टेट की लेजिस्लेटिव काउंसिल को या तो बनानी है या उसको एबोलिश करनी है अगर,
तो एक रिजोल्यूशन पास किया जाना चाहिए फ्रॉम द लेजिस्लेटिव असेंबली ऑफ दैट पर्टिकुलर स्टेट, एंड दैट रिजोल्यूशन मस्ट बी पास्ड बाय स्पेशल मेजोरिटी, यानी कि जितने टोटल मेंबर्स हैं हाउस के उनका 50% से ज़्यादा, एंड जितने लोग उस दिन प्रेजेंट एंड वोटिंग है उनके 2/3 से ज़्यादा लोग यस या फेवर में वोट करने चाहिए, तभी जा करके वो रिजोल्यूशन पास होगा। और एक बार जब लेजिस्लेटिव असेंबली ने एक रिजोल्यूशन पास कर दिया विथ स्पेशल मेजोरिटी, तब पार्लियामेंट एक कानून बनाएगा विथ सिंपल मेजोरिटी रिगार्डिंग एबोलिशन और क्रिएशन ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल इन दैट पर्टिकुलर स्टेट। अभी के टाइम में सिर्फ 6 ऐसे स्टेट्स हैं इंडिया में जहाँ पे लेजिस्लेटिव काउंसिल है, दे आर आंध्र प्रदेश, बिहार, कर्नाटका, महाराष्ट्र, तेलंगाना एंड उत्तर प्रदेश। एक बात आपको ध्यान रखनी है कि जम्मू एंड कश्मीर के पास जब तक स्टेटहुड था तब तक जम्मू एंड कश्मीर की भी अपनी एक लेजिस्लेटिव काउंसिल थी, लेकिन जैसे ही जम्मू एंड कश्मीर का स्टेटहुड कैंसिल कर दिया गया है आफ्टर मॉडिफिकेशन इन आर्टिकल 370, तो जम्मू एंड कश्मीर इज नो लॉन्गर ए स्टेट, सो इट इज नो लॉन्गर इवन हैविंग अ लेजिस्लेटिव काउंसिल। द मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल्स आर इनडायरेक्टली इलेक्टेड, एंड द मैक्सिमम स्ट्रेंथ ऑफ अ लेजिस्लेटिव काउंसिल इज 1/3 ऑफ द लेजिस्लेटिव असेंबली और 40 विच एवर इज द लेसर। तो मैक्सिमम स्ट्रेंथ किसी भी लेजिस्लेटिव काउंसिल की जो लेजिस्लेटिव असेंबली है उस स्टेट की उसकी 1/3 तक हो सकती है या फिर 40 हो सकती है। अगर 1/3 या 40 में जो भी कम होगा दैट विल बी द स्ट्रेंथ ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल ऑफ दैट पर्टिकुलर स्टेट। और जो इलेक्शन होता है लेजिस्लेटिव काउंसिल का उसमें इन इन तरीके से उस लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर्स चुने जाते हैं। 1/3 ऑफ द मेंबर्स आर इलेक्टेड बाय द लोकल बॉडीज दैट इज द म्यूनिसिपैलिटीज ऑफ दैट पर्टिकुलर स्टेट। 1/12 ऑफ द मेंबर्स आर इलेक्टेड बाय द ग्रेजुएट्स ऑफ दैट पर्टिकुलर स्टेट। 1/12 आर इलेक्टेड बाय द टीचर्स एंड 1/3 आर इलेक्टेड बाय द MLAs ऑफ दैट पर्टिकुलर स्टेट एंड रिमेनिंग 1/6 आर नॉमिनेटेड बाय द गवर्नर। और इस तरीके से लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर्स चुने जाते हैं। अब एक बार जरा देखते हैं लेजिस्लेटिव काउंसिल का क्या पावर होता है रिगार्डिंग पासेज ऑफ ए बिल। तो एक बार जब एक बिल मान लो रखा गया इन लेजिस्लेटिव असेंबली, वैसे लेजिस्लेटिव काउंसिल में भी बिल रखा जा सकता है, एक बार अगर बिल रखा गया लेजिस्लेटिव असेंबली में तो वो बिल पास होने के बाद जाता है लेजिस्लेटिव काउंसिल के पास। अब लेजिस्लेटिव काउंसिल के पास ऑप्शन है या तो उस बिल को एज इट इज पास कर दे या तो उस बिल को अमेंड करे या रिजेक्ट कर दे। बट आपको एक बात ध्यान रखनी है दैट लेजिस्लेटिव असेंबली इज नॉट बाउंड बाय द ओपिनियन ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल। तो एक बार इसने बिल को या तो अमेंड किया या पास नहीं होने दिया, चाहे जो भी कारण हो, चाहे जो भी सिचुएशन हो, 3 महीने बाद लेजिस्लेटिव असेंबली वापस से उस बिल को एज इट इज पास कर सकती है। तो अगर सरल शब्दों में बोलें तो, और कंक्लूडेड फॉर्म में बोलें तो, लेजिस्लेटिव काउंसिल किसी भी एक बिल को मैक्सिमम 4 महीने तक रोक सकता है, लेकिन लेजिस्लेटिव काउंसिल लेजिस्लेटिव असेंबली के बिल को पूरी तरह से रिजेक्ट नहीं कर सकता। द नेक्स्ट आर्टिकल इज टेकन फ्रॉम असम सेगमेंट, इट इज रिगार्डिंग बोडोज पीस डील एंड दिस टॉपिक इज इंपॉर्टेंट फ्रॉम सिलेबस पेपर 6 इंटरनल सिक्योरिटी ऑफ असम पॉइंट ऑफ व्यू। देखते हैं ये न्यूज आर्टिकल क्या कहता है। तो द न्यूज आर्टिकल सेज दैट नाउ बोरोस मिलिटेंट्स हैव इंटर इन टू पीस प्रोसेस। आपको पता है कि ऑलरेडी NDFB के 3 जो ग्रुप्स थे दे ऑलरेडी हैड इंटर इन टू द पीस प्रोसेस। द लास्ट ग्रुप टू इंटर इन टू द पीस प्रोसेस इज NDFBS दैट इज सोंगबीजीत फैक्शन, एंड नाउ फाइनली अ ट्राई पार्टाइट डील हैज बीन साइंड टू एंड दिस बोडो मिलिटेंसी। ट्राई पार्टाइट मीन्स 3 पार्टी डील। 3 पार्टीज इन्वॉल्व इन साइनिंग ऑफ दिस डील आर सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट एंड बोडो रिप्रेजेंटेटिव्स। लेट अस सी द बेसिक हाईलाइट ऑफ दिस पीस डील। सो अ बोरो लैंड टेरिटोरियल एरिया डिस्ट्रिक्ट दैट एग्जिस्ट नाउ इन आसाम इन दीज 4 डिस्ट्रिक्ट्स कोकराझार, चिरांग, बक्सा, नुदालगिरी। नाउ दिस BTAD विल बी रीस्ट्रक्चर इन टू बोरो लैंड टेरिटोरियल रीजन, एंड रीस्ट्रक्चरिंग मीन्स सम ऑफ द नॉन बोरो विलेजेस विल बी रिमूव्ड आउट ऑफ इट वाइल सम ऑफ द बोरो विलेजेस दैट मीन्स दोज विलेजेस दैट हैव मेजोरिटी ऑफ बोरो पॉपुलेशन विल बी इंक्लूडेड इन दिस बोरो लैंड रीजन एंड नाउ इट विल बी नोन एज बोरो लैंड टेरिटोरियल रीजन नॉट बोरो लैंड टेरिटोरियल एरिया डिस्ट्रिक्ट। सो आफ्टर रीस्ट्रक्चरिंग BTAD विल बी नोन एज BTR
Bodoland Territorial Region. More powers will be transferred now to the Bodoland Territorial Council, and the seats of this territorial council will now be increased from 40 to 60. Scheduled tribes status will be given to hilly area Bodos, and a central university will be created in Barama town of Baksa district. Overall, the central government has announced a package of rupees 1500 crore for the development of Bodo region. And with all this deal, it is expected that the Bodo militancy that was prevalent in Assam for last 34-35 years has finally come to an end. Let us cover some prelims related facts that came in the newspaper. Kharsang oil field is in Arunachal Pradesh, and 75th biennial session of Assam Sahitya Sabha will be held in Sualkuchi from January 30 to February 4. That's all from our side today. Thanks for watching.